वेलकम टू ज़ूलॉजिक 10। आज हम सफर कर रहे हैं अमेज़न रेन फॉरेस्ट के दिल में, जहां हर शय एक राज है और हर पेड़ के पीछे एक नया सरप्राइज है। आज हमारी मुलाकात होने वाली है एक ऐसे परिंदे से जो ना सिर्फ पुराने जमाने का निशान है, बल्कि अपने अजीबोगरीब हैबिट्स की वजह से साइंटिस्ट के लिए भी एक पजल है। जी हाँ, ये है हॉर्सिन, एक बर्ड जो दिखने में प्रीहिस्टोरिक लगता है और रहता है अमेज़न के घने जंगलों में। चलिए उसके 10 हैरतअंगेज सीक्रेट्स को एक्सप्लोर करते हैं। फैक्ट 1। हॉर्सिन साउथ अमेरिका के अमेज़न रेन फॉरेस्ट में पाया जाता है, खासकर नदियों और स्वैम्प के आसपास। फैक्ट 2। इस बर्ड को देखकर लगता है जैसे कोई पुराने जमाने का जुरासिक क्रिएचर अभी तक जिंदा हो। सर पर क्राउन जैसी क्रीस्ट और रंग बिरंगे फीदर्स। फैक्ट 3। हॉर्सिन स्ट्रिक्टली वेजिटेरियन है, ये मोस्टली लीव्स खाता है, जो बर्ड्स के लिए अनयूजुअल बात है। फैक्ट 4। इसका डाइजेस्टिव सिस्टम यूनिक है, ये अपने स्टमक में लीव्स को फर्मेंट करता है, बिल्कुल काऊ के रोमन की तरह। इसी वजह से इसे स्टिंक बर्ड भी कहा जाता है। फैक्ट 5। हॉर्सिन की फ्लाइट वीक होती है, ये ज्यादा तेज उड़ नहीं सकता, सिर्फ छोटे डिस्टेंसेस पर उड़ता है। फैक्ट 6। इसके चिक्स एक और सरप्राइज देते हैं, उनके विंग्स में क्लॉज होते हैं, ये क्लॉज उन्हें ब्रांचेस पर चढ़ने में मदद करते हैं। फैक्ट 7। प्रेडेटर से बचने के लिए हॉर्सिन चिक्स पानी में जंप कर जाते हैं और बाद में अपने क्लॉज का यूज करके वापस ट्री पर चढ़ जाते हैं। फैक्ट 8। हॉर्सिन की आवाज भी अनयूजुअल है, ग्रंट्स, क्रॉक्स और हिसिंग साउंड्स का एक जंगल कॉन्सर्ट। फैक्ट 9। लोकल्स इस बर्ड को खाने से कतराते हैं क्योंकि इसका टेस्ट और स्मेल दोनों ही पसंद नहीं करते। फैक्ट 10। साइंटिस्ट के लिए हॉर्सिन एक एवोल्यूशनरी मिस्ट्री है, ये बर्ड बिल्कुल यूनिक है और बर्ड्स की फैमिली ट्री में इसका कोई भी रिलेटिव नहीं मिलता। थैंक्स गाइस। हॉर्सिन एक रिमाइंडर है कि अमेज़न के जंगलों में अभी भी कितने राज छुपे हुए हैं। एक बर्ड जो प्री हिस्टोरिक भी लगता है, साइंटिफिक मिस्ट्री भी है और अपनी खुद की दुनिया बना के रखता है। आपको ये अमेज़न का लिविंग रेलिक कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और ज़ूलॉजिक 10 को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अगली दफा एक नई जानवर की डिस्कवरी के साथ लौटेंगे, तब तक के लिए गुड बाय।